मेरा नाम बंटी है। मेरा गांव कोतखुर्द और ज़िला हिसाब से बिलोंग करता हूं। मेरा सिलेक्शन एसएससी सीएचएसएल के थ्रू पोस्टल असिस्टेंट में हो गया है। मैंने माइंड क्यू इंस्टीट्यूट से टाइपिंग की तैयारी की थी और मैं माइंड क्यू इंस्टीट्यूट का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। नमस्कार, मेरा नाम यशपाल है। मैं अर्बन स्टेट जींद से हूँ। मेरा ईपीएफओ एसएसए में सिलेक्शन हुआ है। मैं माइंड क्यू में यहाँ टाइपिंग सीखता था और मैं माइंड क्यू का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने मेरे इस सफलता में काफ़ी योगदान दिया। मेरा नाम संदीप है। मैं गांव बख्ता खेड़ा से बिलोंग करता हूं। मैंने माइंड क्यू से टाइपिंग के लिए कोचिंग की, जिसके बाद मैंने एनटीपीसी और सीएचएसएल का एग्ज़ाम दिया। एनटीपीसी में मेरी ऑल इंडिया रैंक 2 आई, जिसकी वजह से मुझे न्यू दिल्ली के मेन रेलवे स्टेशन पर JAA की पोस्ट मिली, जो कि अकाउंट्स ब्रांच से बिलोंग करती है। उसके बाद सीएचएसएल में मेरी 135 रैंक आई, जिससे मुझे CGA डिपार्टमेंट में LDC की पोस्ट मिली। इसके लिए मैं माइंड क्यू इंस्टीट्यूट का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा। धन्यवाद। सभी को नमस्कार। मेरा नाम अमित सिंह चहल है। मैंने माइंड क्यू टाइपिंग इंस्टीट्यूट से टाइपिंग की कोचिंग ली थी। इसमें आनंद सर ने मेरी बहुत हेल्प की थी और मेरा चयन एनटीपीसी में जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट में हो चुका है। इसके लिए मैं 30 दिन यहाँ पर आया था और इन्होंने मेरे को बहुत अच्छा एक एक वर्ड को लिखना सिखाया। इसके लिए मैं माइंड क्यू टाइपिंग इंस्टीट्यूट का बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा। धन्यवाद। हेलो, मेरा नाम प्रदीप चौहान है। मैं राजस्थान गांव से बिलोंग करता हूँ। CHSL 2020 में मैंने माइंड क्यू से टाइपिंग सीखी है और इनकी वजह से आज मेरा सिलेक्शन हो गया है। इसके लिए मैं माइंड क्यू इंस्टीट्यूट का धन्यवाद करता हूँ और आप लोगों से भी उम्मीद करता हूँ कि आप लोग यहाँ पर जिनका भी टाइपिंग टेस्ट या सीखना चाहते हैं, यहाँ पर एक बार अवश्य ट्राई करें। मेरा नाम विपिन है। मैं सरफगढ़ धोड़ी गांव का निवासी हूं। मैंने माइंड क्यू टाइपिंग इंस्टीट्यूट से टाइपिंग की कोचिंग ली, जिसके कारण मेरा SSC CHSL 2020 वैकेंसी में क्लर्क पद पर नियुक्त हुआ हूं। इसके लिए मैं माइंड क्यू का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। थैंक्स टू माइंड क्यू एंड सुखबीर सर। इन्होंने इतना अच्छा सॉफ्टवेयर बनाया कि जिसकी मैं आपको बता नहीं सकती। आप एक बार आकर यहाँ उस पर टाइपिंग करना देखो, जो आपने सपने में भी नहीं सोचा कि इस पर टाइपिंग हो सकती है, जो आपके लिए आज एक सपना है, वो यहाँ पर आकर पॉसिबल होता है। थैंक यू। मेरा नाम महेंद्र सिंह है। मैं हासी से बिलोंग करता हूँ और मैंने CHSL 2020 में माइंड क्यू टाइपिंग सेंटर जींद से कोचिंग ली थी, जिससे मेरा सिलेक्शन 2020 SSC क्लर्क के पद पर चयनित हुआ है। मैं माइंड क्यू टाइपिंग इंस्टीट्यूट का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। थैंक यू। मेरा नाम सुनील चहल है। मैं गांव दरियावाड़ा से बिलोंग करता हूं। मेरा सिलेक्शन SSC CHSL 2020 में क्लर्क के पद पर हुआ है, जिसके लिए मैंने माइंड क्यू इंस्टीट्यूट से टाइपिंग की कोचिंग ली थी। इसके लिए मैं माइंड क्यू इंस्टीट्यूट और सुखबीर सर का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। मेरा नाम अमन है। मैं कोतखुर्द से बिलोंग करता हूँ। मैंने माइंड क्यू इंस्टीट्यूट से टाइपिंग की कोचिंग ली है और मेरा 5171 सबेरिया उधमपुर में LDC के पद पर सिलेक्शन हुआ है। मैं माइंड क्यू इंस्टीट्यूट का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ।